दोस्तों, मेरा नाम अनिल है और मैं आज बात करने वाला हूँ कफ डिसीज के बारे में, खांसी के बारे में कि हमें खांसी से जल्द से जल्द निदान कैसे मिले। कुछ इसकी मेडिसिन मैं लाया हूँ और मैं आपके सामने रखूँगा। इस मेडिसिन के बारे में कुछ बताऊँगा कि कैसे काम करती है और इसको कैसे लेना होता है। सर्वप्रथम मैं बात करता हूँ सिपकास्ट एलसी। दोस्तों, एक तो मेडिसिन की बहुत से नाम से आती है, बहुत सी कंपनी की है, सिप्लामेंट काइंड और अदरवाइज कंपनी, बहुत सी कंपनी से आते हैं। तो फ़िलहाल मेरे पास जिपकाट एलसी है, जो है कि इसमें है लिवोसिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड और मल्चुलोकास्ट। और इसके लिवोसिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड जो है कि इसमें 5 mg है, मल्चुलोकास्ट 10 mg है। इसके साथ एक और मेडिसिन लिया जाता है, इसका नाम है बेनोसाइड 4 100 mg। तो दोस्तों, हम इस मेडिसिन को कैसे यूज करेंगे तो हमें खांसी में जल्द से जल्द आराम मिल जाएगी। तो जल्द से जल्द रिलीफ पाने के लिए हमें इसको यूज कैसे करना है। इस मेडिसिन को हम 1 BD लेंगे, बेनोसाइड 4 को 1 BD। और ये जिपकाट एलसी को HS में यानी 1 HS यानी रात में लेना होता है, 1 गोली रात में, और ये बेनोसाइड 4 BD सुबह शाम। और इसके साथ आप कोई भी आपको ड्राई कफ सिरप हो, जैसे सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी हो, उसके साथ आप सिरप यूज कर सकते हैं, कफ सिरप या ड्राई कफ सिरप, कोई भी। बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है उसका। थैंक यू दोस्तों। और मैं इसके बारे में अलग अलग डिटेल्स दूंगा कि मेडिसिन दरअसल अलग अलग